रमजान में रोजा रखने के 5 हेल्थ बेनिफिट्स। सिर्फ 1 महीने रोजे रखने से हमारी बॉडी पूरे साल के लिए रिन्यू हो जाती है। बॉडी के सारे हार्मफुल टॉक्सिन्स क्लियर हो जाते हैं और डाइजेस्टिव सिस्टम को आराम मिलता है। बॉडी से बैड कोलेस्ट्रॉल कम हो जाता है, जिससे हार्ट अटैक और दिल की कोई भी बीमारी के चांसेस कम हो जाते हैं। रोजा रखने से हमारा दिमाग सुपर चार्ज हो जाता है। रोजा रखने से स्ट्रेस लेवल्स कम हो जाते हैं और हार्मोनल इम्बैलेंसेस ठीक होने लगते हैं। रमजान के रोजे रखना हमारे ऊपर फर्ज तो है ही, बट इसके साथ साथ हमारी बॉडी को बहुत अमेजिंग हेल्थ बेनिफिट्स भी मिलते हैं। सो कोशिश करें कि आप रमजान के सारे रोजे पाबंदी से रखें।